आज हम जिस आपदा का सामना कर रहे हैं वो कोई आम बाढ़ नहीं है। 37 साल बाद पंजाब ने ऐसी भयानक तबाही देखी है। 1000 से ज्यादा गांव पानी में डूब गए। 2.5 लाख से ज्यादा लोग, हमारे अपने भाई बहन, एक झटके में बेघर हो गए। उनकी पूरी जिंदगी की कमाई, उनके सपने पानी में बह गए। ये इतना बड़ा संकट है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। पानी इतनी बड़ी तादाद में है कि उन लोगों तक पहुंचना भी आसान नहीं है।